Good morning, student. I am Yogesh Namde. Today, our topic is nature and purpose of business. The concept of business, the term business is derived from the word busy. Those business means being busy. However, in a specific sense, business refer to any occupation in which people regularly engage in activity with a view to earning profit. The activity may consist of production of purchase of goods or sell, or exchange of goods or supply of service to satisfy the needs of other people. तो बिजनेस का मतलब होता है ऐसी एक्टिविटी में रेगुलर बेसिस पे एंगेज होना जिससे कि आप प्रॉफिट कमा सको। तो या तो आप चाह सकते हो प्रोडक्शन कर सकते हो, इसके बाद तो आप गुड्स को ख़रीद कर भी बेच सकते हो। वो एक्टिविटी किसी भी प्रकार की हो सकती है, बस उसमें क्या होना चाहिए, हमारा प्रॉफिट होना चाहिए। और लोगों की नीड्स के लिए, जो लोगों की नीड्स होती है उसको हम फुलफ़िल कर सकें। बिजनेस के अंदर हम लोगों की क्या करते हैं, नीड्स को ही फुलफ़िल करते हैं। और हमारा पर्पस क्या होता है, प्रॉफिट कमाना, रेगुलर बेसिस पे ऐसी एक्टिविटी करना जिससे हम प्रॉफिट अर्न कर सकें। फिर है इकोनॉमिक एंड नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी। तो इकोनॉमिक एक्टिविटी आर दोज बाय विच वी कैन अर्न आवर लाइवलीहुड। मतलब ऐसी एक्टिविटी जो हम क्यों करते हैं, हमारे जीवन जीने के लिए पैसा आएगा, फिर हम अपनी लाइफ को उसके अकॉर्डिंग जैसा हम चाहते हैं वैसा हम जी सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, ए वर्कर वर्किंग इन अ फैक्ट्री एंड ए डॉक्टर ऑपरेटिंग इन हिज क्लिनिक, मैनेजर वर्किंग इन ऑफिस एंड टीचर टीचिंग इन अ स्कूल। तो जो प्रॉफिट कमाने के लिए, जो अपनी जीवन यापन के लिए जो एक्टिविटी की जाती है उसको बोलते हैं हम इकोनॉमिक एक्टिविटी। जैसे फॉर एग्जाम्पल, आप किसी रेस्टोरेंट में खाना खाने जाएंगे तो रेस्टोरेंट वाला आपसे पैसा लेगा, तो उसके लिए कौन सी एक्टिविटी हो जाएगी, इकोनॉमिक एक्टिविटी। Non-economic activity is an activity performed with the purpose to rendering service to other without any consideration to financial gain। ऐसी एक्टिविटी जो विदाउट किसी फाइनेंशियल गेन, जो कंसिडरेशन रहा है वहाँ पे कोई भी कंसिडरेशन नहीं आएगा, नो कंसिडरेशन। कंसिडर का मतलब होता है प्रतिफल, किसी चीज़ के बदले में कुछ देना। तो नॉन एक्टिविटी जैसे आपकी घर में आपकी मम्मी ने आपके लिए कुछ बना के दिया, तो वहाँ पे वो आपसे पैसे नहीं लेते, क्योंकि कौन सी एक्टिविटी है हमारी, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी। क्योंकि वो क्यों क्यों करते हैं, क्योंकि वो आपसे कहीं ना कहीं आपसे कोई अटैचमेंट हो, कोई सेंटिमेंटल अटैचमेंट होता है, लव अफेक्शन होता है, इसलिए वो आपको पैसे चार्ज नहीं करते। और वही चीज़ अगर आप मार्केट में जाएंगे लेकर आएंगे तो वो आपसे चार्ज करेंगे, तो उसको बोलेंगे हम इकोनॉमिक एक्टिविटी। और ये एक्टिविटी कौन सी रहेगी हमारी, non-economic activity। Those activity which are initiated for personal content or meet human sentiments are non-economic activity। For example, a teacher education to her his one child at home, a doctor consulting his family etc। या टीचर अपने सन को अपने घर पे ही पढ़ा रहा है, या फिर डॉक्टर अपने किसी ही भी मेंबर का ट्रीटमेंट कर रहा है, तो वो कौन सी एक्टिविटी कहलाएगी, हमारी नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी। क्योंकि यहाँ पे कोई कंसिडरेशन नहीं होता, यहाँ पे हम किसी से पैसा नहीं लेते हैं। घर पे मम्मी हमको खाना बना के देंगी तो वो हमसे खाना बनाने के पैसे नहीं लेंगी। डॉक्टर अगर अपने बच्चे का इलाज करेगा तो वो उससे पैसे नहीं लेगा। टीचर अपने बच्चे को पढ़ाएगा तो वो भी उससे पैसे नहीं लेगा। तो जहाँ पे कंसिडरेशन नहीं है, फाइनेंशियल कंसिडरेशन नहीं है, उसको बोलेंगे हम नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी। और जहाँ पे हमारा फाइनेंशियल कंसिडरेशन है उसको बोलेंगे हम हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटी। अब है हमारा कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ बिजनेस एक्टिविटी। पहले इन इकोनॉमिक एक्टिविटी जो हम ऑलरेडी समझ चुके हैं, और प्रोडक्शन एंड प्रोक्योरमेंट गुड्स एंड सर्विस। तो बिजनेस के अंदर आप गुड्स को प्रोड्यूस भी कर सकते हो और गुड्स को आप परचेज भी कर सकते हो, परचेज करके फिर आप सेल भी कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है आप प्रोड्यूस ही करो। तो प्रोडक्शन या procurement of goods and service। Before goods are offered to public for consumption, those must be either produced या procured by the business enterprises। Those ever business enterprises either manufacture the goods it deal in or it require them from producer to be further sold to consumer या user। तो कुल मिला के या तो आप गुड्स को प्रोड्यूस करो या आप उसको डील करो, परचेज करो, फिर देन आप सेल करो। सेल और एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विस। तो बिजनेस में क्या था, गुड्स एंड सर्विस एक्सचेंज होते हैं, ठीक है, सर्विसेज एक्सचेंज होती है। हम किसी दूसरे की सर्विसेज ले लेते हैं, हम उसको सर्विसेज दे रहे हैं, गुड्स भी एक्सचेंज हो जाते हैं। डायरेक्टली और इनडायरेक्टली बिजनेस इन्वॉल्व ट्रांसफर और एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विस फॉर वैल्यू। इट गुड्स आर प्रोड्यूस नॉट फॉर द पर्पस और सेल बट से फॉर इंटरनल कंजम्पशन, इट कैन नॉट बी कॉल्ड ए बिजनेस एक्टिविटी। अगर आपने कोई
गुड्स प्रोड्यूस करा है और आपने उसको सेल के पर्पज से प्रोड्यूस नहीं करा, तो वो आपकी बिजनेस एक्टिविटी नहीं होगी। बिजनेस एक्टिविटी कौन सी होगी? यहाँ पर आपने जो प्रोडक्शन करा है वो आपने सेल के पर्पज से करा है, आपने उसको बेचने के पर्पज से करा है, तो ही हमारी वो एक्टिविटी बिजनेस एक्टिविटी कहलाएगी। जैसे कुकिंग फूड एट होम फॉर द फैमिली, इट इज़ नॉट बिजनेस। मम्मी ने घर पे खाना बनाया बच्चों के लिए, खुद के लिए, तो वो बिजनेस एक्टिविटी नहीं है, क्योंकि हम उसको सेल नहीं कर रहे हैं उस खाने को। बट कुकिंग फूड इन सेलिंग टू द अदर्स इन अ रेस्टोरेंट इन अ बिजनेस, पर वही खाना हम दूसरे रेस्टोरेंट में बना रहे हैं, तो उसको हम क्या बोलेंगे? बिजनेस एक्टिविटी, क्योंकि यहाँ पे हमारा फाइनेंशियल कंसिडरेशन है। डीलिंग इन गुड्स एंड सर्विस ऑन रेगुलर बेसिस, और ये सारी की सारी एक्टिविटी क्या होती है? रेगुलर बेसिस पे कनेक्ट होती है। बिजनेस में ऐसा नहीं कि एक महीने काम हो गया फिर दूसरे महीने बंद कर दिया, रेगुलर बेसिस पे वो एक्टिविटी होती है। जैसे कि आप स्टेशनरी की शॉप पे जाओगे तो वहाँ पे ना जाने कितने कस्टमर डेली बेसिस पे आते रहते हैं, तो ये एक्टिविटी डेली बेसिस पे होती है। प्रॉफिट अर्निंग, मैंने जैसे पहले आपको बताया था कि बिजनेस का मेन मोटिव क्या होता है? प्रॉफिट अर्न करना। वेल्थ मैक्सिमाइजेशन, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन मेन पर्पस होता है। बिजनेस होती है उसका ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट होगा तो जैसे ज़्यादा से ज़्यादा उसकी वेल्थ मैक्सिमाइजेशन होगी। तो वन ऑफ द मेन पर्पस ऑफ द बिजनेस इज टू अर्न इनकम बाय वे ऑफ प्रॉफिट। नो बिजनेस कैन सर्वाइव फॉर लॉन्ग विदाउट अर्निंग प्रॉफिट। दिस इज ए why businessmen make all possible effort to maximum profit by increasing the value of sale and reducing cost। तो कई प्रकार के वो अपनी प्रॉफिट बढ़ाने के लिए बहुत सारी पॉलिसी और को चेंजेस करते हैं। जैसे बहुत सारे डिस्काउंट ऑफर कर देंगे। जैसे आप कभी मॉल पे जाओगे, कभी आप डी मार्ट भी गए तो आपको देखा होगा बहुत सारी चीज़ें हमें डिस्काउंट ऑफर पे मिलती हैं, गेट वन बाय वन। तो इस तरह से क्या होता है कि वो अपनी सेल बढ़ा देते हैं, जिससे उनको क्या होता है? प्रॉफिट बढ़ जाता है। अनसर्टेनिटी ऑफ रिटर्न, तो बिजनेस में जो प्रॉफिट होता है वो एकदम सर्टेन नहीं होता, एक निश्चित नहीं होता कि आपको कितना प्रॉफिट होगा। आप इसको एस्टिमेट नहीं कर सकते कि आपको एक साल के अंदर कितने का प्रॉफिट होगा, निश्चित नहीं होता। हो सकता है कि आपको लॉस भी हो जाए, हो सकता है कि आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होता है। डिपेंड करता है मार्केट की कंडीशन के ऊपर, कंज्यूमर्स के टेस्ट के ऊपर, ये सारी चीज़ें हमारी डिपेंड करती हैं। फिर हमारा इंडस्ट्री, तो इंडस्ट्री रेफर टू इकोनॉमिक एक्टिविटी which are concerned with conversion of resources into useful goods। Generally the term industry is used for activity in which mechanical appliances and technical skills are involved। ऐसी इंडस्ट्री जहाँ पर मैकेनिकल और टेक्निकल स्किल्स लोगों की हम यूज़ करते हैं। दिस इंक्लूड्स एक्टिविटी रिलेटिंग द प्रोड्यूसिंग एंड प्रोसेसिंग ऑफ गुड्स, गुड्स को प्रोड्यूस करना या उसको प्रोसेस करना, हैज़ वेल हैज़ ब्रीडिंग एंड रेजिंग ऑफ एनिमल्स, मतलब एनिमल्स का जो भी बिजनेस करते हैं हम। द टर्म इंडस्ट्री इज ऑल्सो यूज टू मीन ग्रुप ऑफ फर्म प्रोड्यूसिंग सिमिलर टू रिलेटेड गुड्स। फॉर एग्जाम्पल कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री रेफर टू ऑल मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स प्रोड्यूसिंग टेक्सटाइल गुड्स फ्रॉम कॉटन। तो जो एनिमल का हुआ या प्लांटेशंस करते हैं, ये भी हमारा इंडस्ट्री के अंदर आता है, क्योंकि एक प्लांट से दूसरा प्लांट होगा, एक एनिमल से दूसरा एनिमल होगा। ये हमारा, ये सब सारी हमारी किसके अंदर आती हैं? इंडस्ट्री के अंदर। तो पहली इंडस्ट्री होती है मेरी प्राइमरी इंडस्ट्री। दिस इंक्लूड ऑल दोस एक्टिविटीज आर कंसर्न विद द एक्सट्रैक्शन एंड प्रोडक्शन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज एंड रिप्रोडक्शन एंड डेवलपमेंट ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म, प्लांट इट। ऐसी एक्टिविटी जो सिर्फ हमें किसके द्वारा करेंगे? हम नेचुरल रिसोर्सेज के द्वारा। जिसका काम किसके द्वारा होगा? सिर्फ नेचुरल रिसोर्सेज के द्वारा। तो वो एक्टिविटी होगी हमारी प्राइमरी एक्टिविटी। और पूरी की पूरी प्राइमरी एक्टिविटी हमारी सिर्फ नेचुरल रिसोर्सेज के ऊपर डिपेंड करती है। जैसे कि एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री, दिस इंडस्ट्री एक्सट्रैक्ट ए ड्रॉ प्रोडक्ट फ्रॉम नेचुरल रिसोर्सेज। एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री सप्लाई सम बेसिक रॉ मटेरियल दैट आर मोस्टली प्रोडक्ट ऑफ जियोग्राफिकल और नेचुरल environment। Products of this industries are usually transformed into many other useful goods by manufacturing industry। Important extractive industry including farming, mining, lumbering, hunting and fishing operation। तो एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री पूरी की पूरी हमारी नेचुरल रिसोर्सेज बेस्ड होती है। फिशिंग करना, फिश का बिजनेस करना, एनिमल का बिजनेस करना। हम क्या कहते हैं? सिर्फ नेचर से लेके जाए, पूरी की पूरी डिपेंड करती है वो हमारे नेचर के ऊपर। फार्मिंग करना, माइनिंग करना, जो माइनिंग माइंस होती हैं वो सब नेचर हमारे नेचुरल रिसोर्सेज है, ऐसा नहीं कि उसको मैन बनाया हुआ है। फिर है जेनेटिक इंडस्ट्री। दिस इंडस्ट्री आर इंगेज इन द ब्रीडिंग प्लांट एंड एनिमल्स फॉर देयर यूज इन फर्दर रिप्रोडक्शन। मतलब प्लांटेशंस करना, उनके फर्दर रिप्रोडक्शंस करने की एक
एक देखा होगा आपने, एक पेड़ लगा होता है, उसके पास उसके छोटे छोटे पौधे लग जाते हैं, अगर उन्हीं छोटे पौधों को हम कहीं और लगा दें तो वो भी एक बहुत बड़ा ट्री बन जाता है। तो यही कहलाता है हमारा जेनेटिक इंडस्ट्री के अंदर आता है प्लांटेशन। सीड्स एंड नर्सरी कंपनीज आर टाइपिकल एग्जाम्पल ऑफ जेनेटिक इंडस्ट्री इन एडिशनल एक्टिविटी ऑफ कैटल ब्रीडिंग फर्म्स, पोल्ट्री फॉर्म्स एंड फिश हैचरी कम अंडर द क्लास ऑफ जेनेटिक इंडस्ट्री। जो फिश का बिजनेस भी वो भी हमारा जेनेटिक इंडस्ट्री में आएगा। जैसे एक फिश है तो एक फिश से क्या होगा, दूसरी फिश हो जाएगी। तो एक प्लांट है तो दूसरा प्लांट ऑटोमेटिक हो जाएगा, तो उसको क्या बोलेंगे हम, जेनेटिक इंडस्ट्री। फिर दूसरी इंडस्ट्री होती है हमारी सेकेंड इंडस्ट्री, ऐसी इंडस्ट्री जो पूर्ण रूप से किस पर डिपेंड होगी, हमारी प्राइमरी इंडस्ट्री। और प्राइमरी इंडस्ट्री किस पे डिपेंड थी, हमारी पूरी नेचुरल रिसोर्सेज पे। दिस आर कंसर्न विद यूजिंग मटेरियल विच आर ऑलरेडी बीन एक्सट्रैक्ट एट अ प्राइमरी इंडस्ट्री। हम सिर्फ वही मटेरियल यूज़ करेंगे जो हमारी प्राइमरी इंडस्ट्री में था। This industry process such material to produce goods for final consumption for further processing by other industrial। और वो हम वहाँ से रॉ मटेरियल लेकर आएंगे और हम इसको फाइनल कंजम्पशन में कन्वर्ट कर देंगे। सेकेंड इंडस्ट्री मे बी फर्दर डिवाइड हैज़ फॉलो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री। दिस इंडस्ट्री आर एंगेज इन प्रोड्यूसिंग गुड्स थ्रू प्रोसेसिंग ऑफ रॉ मटेरियल and those creating from utility। They bring out diverse finished product that consume or use through the conversion of raw material or partially finished material in their manufacturing operation। तो वहाँ से हमने रॉ मटेरियल लेके आएंगे प्राइमरी इंडस्ट्री से, और सेकेंड इंडस्ट्री में उसको फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करेंगे, तो वो हमारा मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में आएगा। सपोज एग्जाम हम सोयाबीन लेके आए तो फिर हमने रिफाइंड सोयाबीन ऑयल निकाला, तो वो हमारा मैन्युफैक्चरिंग में आएगा। फिर आता है हमारा कंस्ट्रक्शन industries। These industries are involved in the construction of building, dam, bridge, roads as well as tunnel and canal। इंजीनियरिंग एंड आर्किटेक्चरल स्किल्स आर इन इम्पोर्टेंट पार्ट इन कंस्ट्रक्शन। देखा होगा आपने कहीं ना कहीं सड़क निर्माण का काम चलता रहता है, ट्यूनल्स बनते रहते हैं, ब्रिज बनते रहते हैं, वो सब किसके अंदर आएगा, हमारा कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री, जिसमें हम वो सब डैम भी बनाती है, रोड भी बनाती है, वो सारी की सारी हमारे किसके अंदर आएगा, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के अंदर। जिसमें इंजीनियरिंग एंड आर्किटेक्चर के स्किल्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि इनमें आर्किटेक्चर और इंजीनियरिंग ही ज़्यादा काम करते हैं। फिर आपकी ट्रेड इंडस्ट्री, ऐसी इंडस्ट्री जो पूर्ण रूप से दोनों पे बेस्ड है, प्राइमरी पे भी और सेकेंडरी पे। दिस आर कंसर्न विद प्रोवाइडिंग सपोर्ट सर्विस टू प्राइमरी and secondary industry as well as in activity relating to trade। This industry provides service facility, has business activity, this may be considered part of commerce because as auxiliary to trade, this activity consists trade। Included in this category are transport, banking, insurance, warehousing, communication, packaging and advertisement। तो इस इंडस्ट्री में क्या होता है, ये इन दोनों इंडस्ट्री का काम करता है। पहले क्या हुआ, नेचुरल रिसोर्सेज से हमने रॉ मटेरियल ले लिया, फिर दूसरी इंडस्ट्री में उस रॉ मटेरियल को फिनिश गुड्स में कन्वर्ट कर दिया। अब जो फिनिश गुड्स हमारी फैक्ट्री में है उसको हमें डिस्ट्रीब्यूट करना था, उसके लिए हमें इन सब चीज़ों की ज़रूरत होगी, ट्रांसपोर्टेशन की, वेयर हाउसिंग की, तो वो किसके अंदर आएगा, हमारी टेरिटरी इंडस्ट्री के अंदर। अब है कॉमर्स। कॉमर्स इंक्लूड टू टाइप्स ऑफ एक्टिविटी। कॉमर्स में हम दो टाइप की एक्टिविटी को इंक्लूड करेंगे, एक तो इंक्लूड करेंगे ट्रेड और दूसरा करेंगे ऑक्सिलेटिव ट्रेड। बाइंग एंड सेलिंग ऑफ गुड्स इस टर्म हैज ट्रेड। गुड्स को आप खरीद रहे हो और गुड्स को आप बेच रहे हो तो वो ट्रेड के अंदर आएगा। बट देयर इज ए लॉट ऑफ एक्टिविटी दैट आर रिक्वायर्ड टू फैसिलिटेट द परचेज एंड सेल ऑफ गुड्स। अब ट्रेड क्या है, trade is an essential part of commerce। It refer to sell, transfer of exchange of goods। It help in making the goods produce available to the consumer for user। Trade may be classified into two both category, internal or external। Internal, domestic or home-made is concerned with the buying and selling of goods and service within the geographical boundary of the country। जो भी हमारी geographical boundary of the country हैं वहाँ पे हमें गुड्स एंड सर्विस देना, परचेज करना और सेल करना। एक्सटर्नल फॉर फॉरेन ट्रेड कंसिस्ट ऑफ द एक्सचेंज ऑफ गुड्स सर्विस बिटवीन पर्सन ऑर्गेनाइजेशन इन टू और मोर कंट्रीज। और हमारे फॉरेन ट्रेड हो जाएगा, एक कंट्री से दूसरी कंट्री में परचेज और सेल करना, वो हमारा फॉरेन ट्रेड के अंदर आएगा। फिर हमारा ऑक्सिलरी टू ट्रेड, मतलब जो हमारी बिजनेस को ट्रेड को करने में जो हमारी हेल्प करते हैं उनको बोलेंगे हम ऑक्सिलरी टू ट्रेड। ये भी सबसे इंपॉर्टेंट है, ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन। तो ट्रांसपोर्टेशन में क्या है कि आपने गुड्स को प्रोड्यूस कर लिया, गुड्स को प्रोड्यूस करने के बाद वो फिनिश गुड्स में भी
कन्वर्ट हो चुका, कुल मिला के रेडी है टू सेल, रेडी टू सेल। वट ऐसा तो है नहीं कि जहाँ पे हमने उसको प्रोड्यूस किया वो वहीं में हम सेल कर रहे हैं, तो उसको हमें बाहर भी भेजना होता है, दूसरी कंट्री में भी भेजना होता है। तो उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, ट्रांसपोर्टेशन। अब ट्रांसपोर्टेशन कुछ भी हो सकता है, रोड पे भी हो सकता है, एयरवे भी हो सकता है और रेलवे भी हो सकता है। तो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है हमारा ऑक्सीजन टू ट्रेड का ट्रांसपोर्टेशन। बैंकिंग एंड फाइनेंस, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो बिजनेस करने के लिए सबसे पहले ज़रूरत होती है हमारी फ़ंड की। और फंड हमें कहाँ से अवेलेबल होता है, एक तो बैंकिंग से और एक फाइनेंस कंपनी से। तो बहुत सारी बैंकिंग एंड फाइनेंस कंपनी बहुत सारे बिजनेस को लोन प्रोवाइड करती है, जिससे कि वो हम उनका प्रोडक्शन बढ़ जाता है और उस प्रोडक्शन के द्वारा उनको ज़्यादा प्रॉफिट होता है। देन है इंश्योरेंस। तो इंश्योरेंस आज बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। अगर आपने जो गुड्स प्रोड्यूस करा, अगर आपने उसका इंश्योरेंस नहीं कराया और किसी वजह से किसी फ्लूड हो गया या बाढ़ आ गई या आग लग गई, किसी वजह से वो डैमेज हो गया, तो शायद आपको उसका पैसा नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आपने इंश्योरेंस कराया और फिर भी कुछ भी हुआ, किसी प्रकार से भी लॉस हो गया, चाहे वो नेचुरल हो या फिर वो आपका मैन मेड हो, तो आपको क्या इंश्योरेंस कंपनी आपको क्लेम करेगी। तो इंश्योरेंस तो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारा। जैसे अभी आपने देख रहा हो कोविड-19 चल रहा है, तो कोविड-19 में भी इतना लोगों का इतना ज़्यादा पैसा खर्च हो जाता है अगर किसी को कोरोना हो जाए। अगर वो अपनी मेडिक्लेम पॉलिसी करा के चलते हैं तो उनको इतना वो उस चीज़ से बच जाएंगे, क्योंकि इंश्योरेंस उनकी हेल्थ को प्रोटेक्ट करेगा। वेयर हाउसिंग, अब वेयर हाउसिंग सबको पता है वेयर हाउस क्या होता है, जो गुड्स हमारा प्रोड्यूस हुआ है उसको स्टोर करके रखना। बहुत सारे गुड्स को हमें पहले से स्टोर करके रखना, जैसे ही जब डिमांड होती है हम उसको सप्लाई कर देते हैं। तो वेयर हाउस का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है। और वेयर हाउसेज भी हमारे बहुत सारे टाइप्स के होते हैं। तो वेयर हाउसिंग, यूजली गुड्स आर नॉट सोल्ड और कंज्यूम इमीडिएटली आफ्टर प्रोडक्शन, दे आर सोल्ड इन स्टॉक, टेक देम अवेलेबल हैज़ बेन रिक्वायर्ड। तो जब तक हम स्टोर करके रहते हैं तब तक उनकी रिक्वायरमेंट नहीं होती, जैसे हमारे रिक्वायरमेंट होती है हम उसको सप्लाई कर देते हैं। स्पेशल अरेंजमेंट मस्ट बी मेड फॉर द स्टोरेज ऑफ गुड्स टू प्रिवेंट लॉस और डैमेज। वेयरहाउसिंग हेल्प बिजनेस फॉर फर्म टू ओवरकम द प्रॉब्लम ऑफ स्टोरेज एंड फैसिलिटी द एबिलिटी ऑफ गुड्स व्हेन नीडेड। तो वेयर हाउसेज है ना, वो एक तरीके से जो प्रॉब्लम हो जाती है शॉर्टेज की, उसको ओवरकम करके चलता है। क्योंकि वेयर हाउस है तो ऑलरेडी गुड्स हमारे स्टोरेज में रखा होगा, जैसे ही हमें डिमांड आई, जैसे हमें रिक्वायरमेंट आई, तो हम इसको सप्लाई कर देंगे। और वेयर हाउस के बहुत सारे टाइप्स हैं जो हम नेक्स्ट चैप्टर में डिस्कस करेंगे, आने वाले चैप्टर्स में हम डिस्कस करेंगे। एडवर्टाइजिंग, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है एडवर्टाइज। विदाउट एडवर्टाइजमेंट ही कुछ भी सेल नहीं होता। आप देखते रहते होगे कि जब भी हम टीवी को वॉच करते हैं तो एक ही एडवर्टाइजमेंट कितनी बार बार आता है। बिकॉज ये क्यों होता है, क्योंकि इसे एक एक बार बार दिखाने से लोगों के दिमाग में एक इमेज बन जाती है, ये प्रोडक्ट, उसको प्रोडक्ट याद हो जाता है। जैसे वो मार्केट में आता है, उसको जैसे वो प्रोडक्ट दिखता है तो उसको वो वाली एडवर्टाइजमेंट याद आ जाती है। और बिजनेस में एडवर्टाइजमेंट का बहुत बड़ा रोल है। विदाउट एडवर्टाइजमेंट के तो कुछ भी नहीं होता है। एडवर्टाइजिंग इज़ वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट मेथड ऑफ प्रमोटिंग द सेल ऑफ प्रोडक्ट, पर्टिकुलरली कंज्यूमर गुड्स लाइक इलेक्ट्रॉनिक एंड ऑटोमोबाइल गुड्स, स्कोप, डिटर्जेंट। इट इज़ ए practically impossible for producer and trader to contact each and every customer, those for promoting sell information about the goods and service available, their features, price, it is much rich। तो एडवर्टाइजमेंट बहुत सारे तरीके लिए होता है, अपनी सेल को बढ़ाने के लिए, सेल को प्रमोट करने के लिए, प्रॉफिट बढ़ाने के लिए। देखा होगा कहीं कहीं आपने जब कोई कंपनी कोई प्रोडक्शन करती है और उसको मार्केट में लेकर आती है, तो वो कुछ जैसे फॉर एग्जांपल टी है, अब वो टी का कोई किसी कंपनी नई कंपनी ने प्रोडक्शन किया और उसको अपनी मार्केट में बेचना है, तो वो क्या करती है कि उसको एडवर्टाइजमेंट किस तरह करने का होता है, वो अपने अपने जगह जगह स्टॉल लगा देती है, तो लोगों को फ्री चाय पिलाते हैं। तो वो भी एक तरीका क्या हो गया, एडवर्टाइजमेंट हो गया। जैसे कोचिंग इंस्टीट्यूट कैसे एडवर्टाइजमेंट करते हैं, जब एग्ज़ाम होता है तो वहाँ पे वो अपने नेम प्लेट लेके और पानी की बोतल लेकर वहाँ सेंटर पे पहुँच जाते हैं, जिससे कि वो बच्चों को छोटी छोटी पानी की बोतल दे देते हैं। ये भी एक तरीके से क्या हो जाता है, उनका एडवर्टाइजमेंट हो जाता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। दूसरा है हमारा ऑब्जेक्टिव ऑफ बिजनेस। तो मार्केटिंग स्टैंडिंग रेफर टू द पोजीशन ऑफ एन enterprise in relation to its competitor. A business enterprise must aim to a standing on a stronger footing in a term of offering competitive product to its customer and serving them to their satisfaction। तो मार्केट स्टैंडिंग का मतलब होता है कि मार्केट में आपको देखा बहुत सारे बिजनेसमैन होते हैं, तो वहाँ पे उसको बहुत मजबूती से
खड़ा होना है और अपने कस्टमर की सेटिस्फेक्शन को पूरा करना है। ये आज कंपटीशन इतना है कि हर एक दुकान का दूसरी दुकान होती है, तो कंपटीशन इतना ज़्यादा हो गया, तो उसमें भी बिल्कुल पूरी तरीके से टिके रहना और अपने कस्टमर की वांट्स को सेटिस्फाई कर देना। इनोवेशन इनोवेशन इज़ द इंट्रोडक्शन ऑफ न्यू आइडियाज़। तो इतने सारे न्यू आइडियाज़ हैं, मेथड्स इन द वे ऑफ समथिंग इन न्यू डन और मेड। देयर आर टू काइंड्स ऑफ इनोवेशन इन एवरी बिजनेस। तो टू टाइप्स के हमारे इनोवेशन होते हैं एवरी बिजनेस। पहला है फर्स्ट इनोवेशन इन प्रोडक्ट और सर्विस। एक तो इनोवेशन प्रोडक्ट में हो गया और सर्विस में हो गया। नई नई तरह की सर्विस इन्वॉल्व होती है। प्रोडक्ट में नए नए प्रोडक्ट क्या आते हैं, आपने देखा होगा जैसे टूथपेस्ट हुआ, तो टूथपेस्ट में क्या बहुत सारी वेराइटीज़ आती हैं। तो जैसे कि पतंजलि का आया, तो फिर कोलगेट ने भी तुलसी वाला निकाल दिया, पेप्सोडेंट ने भी तुलसी वाला ले लिया, लौंग वाला निकाल दिया। तो ये क्या है, एकदम ये इनोवेशन है। तो सर्विसेज में भी चेंज हो जाते हैं। Second है innovation in various skills and activity relating to the supply product and service. No business enterprise can flourish a competitive world without innovation. तो कोई भी बिना इनोवेशन के तो कुछ भी नहीं होता है। देयर फॉर इनोवेशन बिकमिंग इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव। तो बिजनेस का एक इम्पोर्टेंट पार्ट हो गया है इनोवेशन, बिकॉज नई नई चीज़ें आती रहती है। पहले स्मार्टफोन थे, इसका मल्टीमीडिया फ़ोन आए, अब इस एंड्रॉयड फ़ोन आ गए, इसके बाद ये सब सारी चीज़ें चलती रहती हैं, क्योंकि लोगों का टेस्ट बदलता रहता है, इनोवेशन होते रहते हैं, नई नई टेक्निक्स आती रहती हैं, तो ये सब चीज़ें होती हैं। तो इनोवेशन होना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, और जो इसके साथ चलता है तो वो बहुत ज़्यादा ग्रोथ करता है, चाहे बिजनेस हो या पर्सन हो। इनोवेशन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। प्रोडक्टिविटी इज ascertained बाय द कंपेयरिंग द वैल्यू ऑफ आउटपुट विद द वैल्यू ऑफ इनपुट। तो यूज़ मेज़र ऑफ द एफिशिएंसी। कुल मिला के क्या हो कि प्रोडक्शन आपका ऐसा होना चाहिए कि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा एफिशिएंसी का यूज़ हो, इनपुट कम हो और आउटपुट ज़्यादा आए। फिजिकल एंड फाइनेंशियल रिसोर्सेज। तो आपने देखा होगा फिजिकल और फाइनेंशियल रिसोर्सेज। एनी बिजनेस रिक्वायर्स फिजिकल रिसोर्सेज लाइक प्लांट, मशीनरी, ऑफिसेस। तो ये हमारे फिजिकल एंड फाइनेंशियल रिसोर्सेज कौन से हो गए? फाउंड टू एबल टू प्रोड्यूस एंड सप्लाई गुड्स एंड सर्विस इट्स कस्टमर। द बिजनेस एंटरप्राइज मस्ट एम रिक्वायरिंग दिस रिसोर्सेज अकॉर्डिंग टू द देयर रिक्वायरमेंट, यूज देम इफिशियंटली। तो फाइनेंशियल रिसोर्सेज और आपके फिजिकल रिसोर्सेज, प्लांट आ जाएगा आपका, मशीन आ जाएगा, और फाइनल रिसोर्सेज में आपको कहाँ कहाँ से आपके पास पैसा आ रहा है। हो सकता है आपने बैंक से लोन लिया है, या आपने कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लोन लिया है, या आपने इतना माल सप्लाई कर चुका, फिर आपको पैसा आना, तो वो आपका फाइनेंशियल रिसोर्सेज है कि पैसा कहाँ से आएगा। रिसोर्सेज यानी कि कहाँ से पैसा आएगा, और फिजिकल रिसोर्सेज यानी आपके पास क्या क्या है, प्लांट है, मशीनरी है, बिल्डिंग है, वॉट एवर फिक्स असेट जो भी हो। अर्निंग प्रॉफिट। वन ऑफ द ऑब्जेक्टिव ऑफ द बिजनेस टू अर्न प्रॉफिट। प्रॉफिट का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है हमारा? One of the object of business is to earn profit on the capital employed. Profitability refer to profit in। Then next point है हमारा earning profit. One of the objective of business to earn profit on the capital employed. Profitability refers to profit in relation to capital investment. Every business must earn a reasonable profit, which is so important for its survival and growth. तो बिजनेस को सर्वाइव एंड ग्रोथ करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है? प्रॉफिट। अगर प्रॉफिट होगा तभी बिजनेस या तो ग्रोथ करेगा या फिर सर्वाइव करेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारा। फिर है हमारा बिजनेस रिस्क एंड इट्स कॉजेस। तो यहाँ पे बिजनेस है तो वहाँ प्रॉफिट है, और यहाँ प्रॉफिट है तो वहाँ पे रिस्क भी होगा। जितनी बड़ी रिस्क होगी उतना ज़्यादा प्रॉफिट होगा, और जितनी कम रिस्क होगी उतना ही कम प्रॉफिट होगा। द टर्म बिजनेस रिस्क रेफर टू ए पॉसिबिलिटी ऑफ inadequate profit or even losses due to the uncertainties or unexpected event। कुछ भी अनएक्सपेक्टेड इवेंट ऐसे हो जाते हैं यहाँ पे, फिर बिजनेस को प्रॉफिट नहीं होता है। फॉर एग्जाम्पल, डिमांड फॉर अ पर्टिकुलर प्रोडक्ट में डिक्लाइन ड्यू टू चेंज इन टेस्ट एंड प्रेफरेंस ऑफ द कंज्यूमर ड्यू टू इंक्रीज कॉम्पिटिशन फ्रॉम अदर प्रोड्यूसर। किसी भी वजह से कस्टमर का टेस्ट चेंज हो गया, उसकी डिमांड चेंज होगी, तो और बहुत सारा प्रोडक्शन है और फिर वो सेल नहीं हो रहा, तो एक तरीके से बिजनेस को बहुत बड़ा लॉस होता है, और कॉम्पिटिटर आ जाता है, जैसे वो कम प्राइस से बेचना चालू कर देते, तो अभी एक तरीके से बिजनेस को लॉस होता है। लोअर डिमांड रिजल्ट इन लॉन्ग सेल एंड प्रॉफिट। जो लोअर डिमांड है रिजल्ट इन लॉन्ग सेल एंड प्रॉफिट। इन अदर सिचुएशन द स्टोरेज ऑफ रॉ मटेरियल इन अ मार्केट में शॉर्ट अप its price. The firm using this raw material will have to pay more for buying them. As a result, cost of production may increase, which
इन टर्म में रिड्यूस प्रॉफिट। तो आपने देखा होगा ना कि जैसे ही है ना कॉस्ट की प्राइस बढ़ जाएगी तो उसका प्रोडक्शन भी कम हो जाता है, क्योंकि डिमांड क्या हो जाती है, कम हो जाती है, लोग उसको लेना कम कर देते हैं। और जैसे किसी प्रोडक्ट की प्राइस कम होती है तो उसकी डिमांड भी बढ़ जाती है, क्योंकि लोग उसको लेना चालू कर देते हैं। फिर रिस्क तो बहुत सारी रिस्क होती हैं हमारी। पहली रिस्क है हमारी नेचुरल कॉजेज। ह्यूमन बीन हैव लिटिल कंट्रोल ओवर नेचुरल क्लाइमेट्स। तो बहुत ही कम कंट्रोल है हमारा क्लाइमेट्स के ऊपर, लाइक फ्लूड, अर्थक्वेक, लाइटनिंग, हैवी रेन्स, प्रॉपर्टी एंड इनकम इन बिजनेस। तो ध्यान रखना क्या है इसमें कि बहुत सारा हमारा नेचुरल कॉजेस हो सकते हैं, जैसे कि बाढ़ आ गई है, भूकंप आ गया, तो इस बहुत ज़्यादा हैवी रेन हो रहा है, तो इससे हमारा हो सकता है कुछ प्रोडक्शन पड़ा हुआ है वो किसी वजह से डैमेज हो जाए। तो ये कौन सा हमारा है, नेचुरल कॉजेस, तो इसको ये हमारे कंट्रोल में नहीं है। दूसरा है ह्यूमन कॉजेस, जो एकदम ह्यूमन कॉजेस इंक्लूड सच अनएक्सपेक्टेड इवेंट लाइक डिसऑनेस्टी, केयरनेस और नेग्लिजेंस ऑफ एम्प्लॉइज, शॉर्टेज स्टॉपेज ऑफ वर्क ड्यू टू पावर फेलियर, स्ट्राइक रियोर्स, मैनेजमेंट इनएफिशिएंसी। तो बहुत सारी गलतियाँ वुमेंस की होती हैं, जैसे अनएक्सपेक्टेड इवेंट हो जाए, डिसऑनेस्टी, कोई बेईमान है, केयरलेसनेस है, इग्नोरेंस है, नेग्लिजेंसी है, मतलब एक तरीके से वर्क हमारा रुक गया है, पावर की सप्लाई नहीं हो रही थी, वर्क हमारा रुक गया, हमारे जो एम्प्लॉय उन्होंने स्ट्राइक कर दिया है, दंगे फसाद हो गए हैं। इस चीज़ से क्या होता है, बिजनेस पर बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है। जैसे अभी कोविड-19 की वजह से बिजनेस पर बहुत ज़्यादा इफेक्ट हुआ है, जैसे कि 2 महीने पूरा लॉकडाउन रहा, जिससे की वजह से बहुत सारा लॉस बिजनेसमैन को हुआ है। फिर है हमारी इकोनॉमिक कॉज। तो इकोनॉमिक कॉज के वजह से भी बिजनेस में इफेक्ट होता है। दिस इंक्लूड्स अनसर्टेनिटी रिलेटिंग टू द डिमांड ऑफ गुड्स। कभी कभी क्या होता है, डिमांड एकदम से कम हो जाती है, कभी कभी किसी वजह से डिमांड बढ़ जाती है, तो ये है हमारा इकोनॉमिक कॉजेज। जैसे प्राइस बढ़ गई, कलेक्शन ड्यू फ्रॉम द कस्टमर, कलेक्शन नहीं आ पा रहा है, टेक्नोलॉजी में चेंज हो गया है, मेथड में चेंज हो गया, प्रोडक्शन में चेंज हो गया है, कई फाइनेंशियल प्रॉब्लम आ गई है, तो वो सब हमारे किसके अंदर आएगी, हमारा इकोनॉमिक कॉजेज। तो इसके कारण से भी ये भी बहुत बड़ी रिस्क बिजनेस में आ जाती है। फिर अदर कॉजेज, इनके अलावा भी बहुत सारे कॉजेज होते हैं, जैसे कि मैकेनिकल फेलियर हो गया, इसके बाद बर्स्टिंग ऑफ बॉयलर हो गया, फ्लक्चुएशन इन एक्सचेंज रेट। तो जो मार्केट है हमारा शेयर मार्केट, उसमें भी जो चेंजेस आ जाते हैं, इससे भी हमारे बिजनेस से बहुत फर्क पड़ता है। और जैसे जैसे लॉकडाउन लगा तो बहुत सी कंपनियों के शेयर एकदम डाउन हो गए, इससे भी हमें बहुत फ़र्क पड़ता है। तो ये 4 हमारे कॉजेस हैं, नेचुरल कॉजेस, ह्यूमन कॉजेस, इकोनॉमिक कॉजेस एंड अदर कॉजेस। सो आज के लिए हमारा इतना ही। किसी को भी कोई भी डाउट हो वो मुझसे पर्सनली क्वेश्चन कर सकता है। थैंक यू एंड हैप्पी स्टडी।